आज के समय में अगर देखा जाए तो हम किसी न किसी समस्या से परेशान ही रहते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूखी खांसी के बारे में। दरअसल सूखी खांसी आपके दैनिक जीवन पर एक बड़ा प्रभाव डाल सकती है। जी हाँ, खांसी फिजिकली और मेंटली रूप से व्यक्ति को निराशा और बेहद असहज कर देती है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी और गीली खांसी। सूखी खांसी की वजह से हमें अस्थमा, गैस्ट्रोसोजेफियल रिफ्लक्स डिजीज यानी कि जीआरडी, इसके बाद पोस्टेंशियल ड्रिप और कुछ प्रकार के वायरल इन्फेक्शन हैं। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सूखी खांसी के इलाज के बारे में। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि शहद सामान्य तौर पर मिलने वाली खांसी की दवाओं की तरह खांसी को कम करने में काफ़ी असरदार है। सूखी खांसी के लिए शहद एक बहुत ही प्रभावी घरेलू इलाज है। इसके अलावा शहद लार उत्पन्न करने के लिए लार ग्रंथियों को अधिक ट्रिगर करता है, जो बदले में आपके वायु को लुब्रिकेंट करता है, जिससे आपकी खांसी कम हो जाती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं जो सूजन से लड़ते हैं और इम्यून सिस्टम को बढ़ावा देते हैं। इसके लिए आप शहद, अदरक का रस और अनार का रस बराबर मात्रा में मिलाएं। फिर इस मिश्रण को दिन में 2 या 3 बार सेवन करें। साथ ही अदरक खांसी के लिए सबसे पॉपुलर नेचुरल इलाज में से एक है। अदरक सूखी खांसी के लिए भी प्रभावी है। ये कफ के साथ साथ खांसी की तीव्रता और अवधि को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा मुलेठी भी बहुत गुणकारी औषधि है जो कई तरह के रोगों को दूर करने के लिए काम आता है। ये बलगम को कम करने और पतला करने के दौरान अपने वायु मार्गों को शांत करने में मदद करता है। इसके अलावा सेब के सिरके का उपयोग हजारों वर्षों से विभिन्न प्रकार की बीमारियों के उपचार के लिए किया जाता रहा है। सेब के सिरके को रोज पीने से इम्यून सिस्टम बेहतर होता है और अवसाद, थकावट, गठिया, हाई ब्लड प्रेशर और हाई कोलेस्ट्रॉल जैसी गंभीर बीमारियों से भी निजात पाई जा सकती है। इसी के साथ ही आपको बताते चलें कि सूखी खांसी के लिए नमक पानी के गरारे को भी बेहद कारगर माना जाता है। नमक पानी खांसी के कारण होने वाली दिक्कत को दूर करता है। इसके लिए आप एक गर्म पानी में आधा चम्मच नमक डालिए, उससे अच्छी तरह से मिलाने के बाद कुल्ला करिए यानी कि गरारा करिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो जल्दी ही आप सूखी खांसी की समस्या से निजात पा लेंगे। क्योर एंड हेल्थ डेस्क से रिजवान खान की रिपोर्ट। अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।